मिसेस डिम्पल प्लीज़ पिकअप द कॉल। डिम्पल जी, किसी ने आपको दिल से याद किया, आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। प्लीज़ पिकअप द कॉल डिम्पल जी। मिसेस डिम्पल प्लीज़ पिकअप द कॉल। डिम्पल जी, कोई आपको दिल से याद किया है, आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास कॉल लगाया है। प्लीज़ पिकअप द कॉल डिम्पल जी। डिम्पल जी, प्लीज़ अपना कॉल उठाएं और बात करें।